ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ତରଫରୁ ବିଭିନ୍ନ ବିଭାଗରେ ଖାଲି ଥିବା ପଦବୀର ପୂରଣ ପାଇଁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ରହିଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହି ରଖୁଛି, ଆପଣଙ୍କର TGT ଶିକ୍ଷକ ନିଯୁକ୍ତି ଏବଂ PGT ଶିକ୍ଷକ ନିଯୁକ୍ତି ସହିତ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରମୁଖ ଅନୁଷ୍ଠାନ କିଟ୍ ଶିକ୍ଷା ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କର 4050 ପଦବୀ ରହିଛି। ଆମେ ଆଜିର ଦିନରେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଓଡ଼ିଶାର ସର୍ବପ୍ରଥମ ଏବଂ ସବୁଠୁ ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଯେଉଁ କିଟ୍ ରହିଛି, ଏଥିରେ ଯେଉଁ ପଦବୀ ବାହାରିଛି ତା ଡିଟେଲ୍ସ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ପାସ୍ କରିଛନ୍ତି କିମ୍ବା ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ପାସ୍ ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେକୌଣସି କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ରହିଛି, ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଜବ୍ ଅପଡ଼େଟ୍ ରହିଛି। ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ପ୍ରଥମରୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିପାରିବେ। ଏବଂ ତା ପୂର୍ବରୁ କହି ରଖୁଛି, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଭିଡ଼ିଓ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ ଦବାଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଲାଟେଷ୍ଟ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମେ ପାଇବା ପାଇଁ। ଦେଖନ୍ତୁ, ପ୍ରଥମେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହି ରଖୁଛି ଆପଣଙ୍କର ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରମୁଖ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ଓଡ଼ିଶାର ଯଦି ଆମେ କହିବା ସବୁଠୁ ମୁଖ୍ୟ ଏବଂ ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଯେଉଁ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର କିଟ୍ ଶିକ୍ଷା ଅନୁଷ୍ଠାନ, ସେଥିରେ ଆପଣଙ୍କର 4050 ପଦବୀର ପୂରଣ ପାଇଁ ରହିଛି ନୋଟିଫିକେସନ୍। ଏବଂ ଆପଣ କିଟ୍ କଲେଜରେ ଜବ୍ କରିବା ପାଇଁ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଥିଲେ, ଆପଣଙ୍କର ଦଶମରୁ ଯେକୌଣସି କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ଥିଲେ ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଏହି ସମସ୍ତ ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଦେଖ, ପ୍ରଥମତଃ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି, ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କର ଫାର୍ଷ୍ଟ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଏବଂ ଡାକ୍ତର ଏବଂ ଆପଣ ଡାକ୍ତର ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କ ଡକ୍ଟର ପାଇଁ ପଦବୀ ରହିଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର 100 ପଦବୀ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର କିଟ୍ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର କିମ୍ସରେ ଆପଣ ଜବ୍ ପାଇବେ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ଡକ୍ଟର ଫାକଲ୍ଟି ପାଇଁ ପୋଷ୍ଟ ରହିଛି। ଏବଂ ଏହାପରେ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ସିଷ୍ଟମ ଆନାଲିଷ୍ଟ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କର ସିଷ୍ଟମ ଆନାଲିଷ୍ଟ ଯେଉଁ ରହିଛି, ଯଦି ଆପଣଙ୍କର MCA କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କର BCA କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କର IT ଆପଣଙ୍କର ଅଛି, ତେବେ ଆପଣ ଏଇ ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଦେନ୍ ସଫ୍ଟୱେୟାର ଡେଭଲପର, ସଫ୍ଟୱେୟାର ଡେଭଲପର ମଧ୍ୟ ଆପଣମାନେ ଯଦି ସେମିତି MCA କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କର BCA କିମ୍ବା ଆପଣ IT ବା କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସାଇନ୍ସ କରିଥିବେ, ଦେନ୍ ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଏହାପରେ ଆପଣଙ୍କର ରହୁଛି କ'ଣ ନା ଡିପ୍ଲୋମା ଓ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ, ଯେଉଁଟାକି MBA ଯେଉଁ ରହିଛି ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର କେତେ ରହିଛି ନା ଆପଣଙ୍କର 100 ପଦବୀ ରହିଛି, ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ନର୍ସିଂ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର କନିଷ୍ଠ ଏବଂ ବଳିଷ୍ଠ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ରହିଛି ନା 1100 ପଦବୀ। ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କର ANM ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଆପଣଙ୍କର GNM କରିଛନ୍ତି ସେମାନେ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ, ବହୁତ ଇଜି କଥା। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ପାରାମେଡ଼ିକାଲ କର୍ମଚାରୀ, ଏଥିମଧ୍ୟ ଯେଉଁମାନେ ସାଇନ୍ସ କରିଛନ୍ତି ସେମାନେ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ, 230 ପଦବୀ ରହିଛି। ଏବଂ ପ୍ରଶାସନିକ କର୍ମଚାରୀ, ଏଥିରେ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର 150 ପଦବୀ। ଏହି ପ୍ରଶାସନିକ କର୍ମଚାରୀ ପାଇଁ ଏନି ବ୍ୟାଚଲର ଡିଗ୍ରୀ, ଆପଣ BA କରନ୍ତୁ କି BSc କରନ୍ତୁ କି BTech କରନ୍ତୁ, ଆପଣ ଯେକୌଣସି କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ଥାଉ ଆପଣ ଏହି ପ୍ରଶାସନିକ କର୍ମଚାରୀ ପାଇଁ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଦେନ୍ ଏହାପରେ ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କର କିଟ୍ ହସ୍ପିଟାଲିଟି। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ପୋଷ୍ଟ ରହିଛି ହସ୍ପିଟାଲିଟିରେ ଆପଣଙ୍କର ରହିଛି କେତେ ନା 200 ପୋଷ୍ଟ, ଏଥିପାଇଁ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଷ୍ଟେନୋଗ୍ରାଫର ଏବଂ ଅଫିସ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର +2 ଆବଶ୍ୟକ ରହିଛି ଏବଂ ଏହା ସହିତ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ନଲେଜ୍ ଥିବା ଦରକାର, ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ଏହି ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ସୁରକ୍ଷା କର୍ମଚାରୀ, ଯେଉଁଟାକି ସିକ୍ୟୁରିଟି ଗାର୍ଡ଼ ବୋଲି କୁହନ୍ତି, ପ୍ରାୟ ପାଖାପାଖି 8 କିମ୍ବା 7 ପାସ୍ ଉପରକୁ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍, ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଫିଜିକାଲ ଫିଟନେସ୍ ଥିଲେ ଆପଣ ଏହି ସୁରକ୍ଷା କର୍ମଚାରୀ ପାଇଁ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ହାଉସ୍କିପିଂ ଏବଂ ଗ୍ରୁପ୍ D ପୋଷ୍ଟ, ଯେଉଁଟାକି 1500 ରହିଛି, ଆପଣ ଏଥିରେ ଦଶମ କିମ୍ବା ଆପଣ ଯଦି +2 ପାସ୍ କରିଛନ୍ତି ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରମୁଖ ଅନୁଷ୍ଠାନ କିଟ୍ ଆପଣଙ୍କର ଶିକ୍ଷା ଅନୁଷ୍ଠାନ ତରଫରୁ ଆପଣଙ୍କର କେତେ ନା 4050 ପଦବୀ ରହିଛି, ଆପଣଙ୍କର ଯେକୌଣସି କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ଥିଲେ ଆପଣ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ଏବଂ ସମସ୍ତେ ଦରଖାସ୍ତ ଦେଇପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କର ଅଫିସିଆଲ ୱେବସାଇଟ୍ ମୁଁ କହିଦେଉଛି, www. ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର kit.ac.in, ଏବଂ ଆପଣ ଏହି ୱେବସାଇଟ୍କୁ ଭିଜିଟ୍ କରି ଜାଣିପାରିବେ ଏବଂ ନିଜର ଦକ୍ଷ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ପୋଷ୍ଟକୁ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଇମେଲ୍ ID ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ। ଦେନ୍ ଏହାପରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯିବି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର OPSC ଓଡ଼ିଶା ପବ୍ଲିକ୍ ସର୍ଭିସ୍ କମିଶନ ତରଫରୁ ନିଯୁକ୍ତି ରହୁଛି, ଯେଉଁଥିରେ କି ପୋଷ୍ଟ ରହୁଛି ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ରଫେସର, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ବୋର୍ଡ଼ ସ୍ପେଶାଲିଷ୍ଟ ପାଇଁ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ମେଡ଼ିକାଲ ଅଣ୍ଡରରେ ରହୁଛି, ହେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ଫ୍ୟାମିଲି ୱେଲଫେୟାର ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଓଡ଼ିଶା ତରଫରେ ରହୁଛି, ଯେଉଁଟାକି Group A ଆପଣଙ୍କର Group A ପୋଷ୍ଟ ରହୁଛି, ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ରଫେସର ପୋଷ୍ଟ ରହୁଛି। ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କର ଏଥିରେ ଟୋଟାଲ ପଦବୀ ରହୁଛି କେତେ ନା 381 ପଦବୀ ରହୁଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ସମସ୍ତ କ୍ୟାଟାଗୋରୀ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଡିଭାଇଡେଡ଼ ହେଇକି ରହିଛି।
वैकेंसी पोजीशन आपनकर 381 रहिछि एवं एथिरे आपनकर 74 आपनकर रहिछि ओमेन कैंडिडेट्स पय जो माने ओमेन कैंडिडेट्स बा जो माने महिला कैंडिडेट्स सेमानक पय 74 आपनकर पोस्ट रहिछि वैकेंसी बा आपनकर सेमान पय रिजर्व रहिछि देन आपनक म कहि रखु छि यार बयस क्राइटेरिया आपनकर 21 मिनिमम 21 एवं मैक्सिमम 45 वर्ष होता दरकार एवं आपनकर जोटा कि 1/1/2021 जोटा कि आपनकर जनवरी 1/2021 सुधा आपनकर 21 रु 45 वर्ष मध्य होता जदि आपनकर अधिक बयस होता तबे आपन एलिजिबल नुहंती आपन 1976 पूर्व जन्म हो नथिबा दरकार एवं आपनकर 2000 मसिया पर जन्म न होता दरकार एई भितरे जन्म होता निहाती दरकार देन आपनकर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कौन रोज देखते आपंकर रोचे पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री इन आपंकर बोर्ड स्पेशलिस्ट बा सुपर स्पेशलिस्ट जोटा कि आपंकर आपंकर एही कोर्स थिबा दरकार किंबा आपंकर डीएम बा एमसीएच आपंकर 2 इयर्स कोर्स थिबा दरकार आपंकर आफ्टर एम जोटा कि एमबीबीएस परे करितिबा दरकार एवं एही क्वालिफिकेशन थिले आपण आवेदन कर परिबे एही पोस्ट पई एवं आपंकर मेथड ऑफ सिलेक्शन आपंकर किपरि सिलेक्शन करा जिवो आपंकर रिटन एग्जामिनेशन करा जिवो 200 मार्क रे एवं से 200 मार्क आपंकर कौन भाइबा ना केवल आपंकर रिटन एग्जामिनेशन कर 200 मार्क रे से 200 मार्क रे आपन जिते स्कोर सिक्योर करेंगे से अनुसार आपको निजुक्ति मिले एवं एग्जामिनेशन फी आपंकर रोचे 500 टंका मन रखुद 500 टंका रोचे देन आपंकर जो मैंने रही एससी आउ एसटी जो मैंने एससी एसटी रही कौन एप्लीकेशन फी ना नो एप्लीकेशन फी जोटा कि फ्रीली से आवेदन करेंगे देन आपनकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपनकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन केबेठो आरंभ करबे ना आपनकर 22 नवंबर रु आपनकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आरंभ होउची एवं आपनकर 20 डिसेंबर रे आपनकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सरुची एवं आपन 20 एई डेट मदर रजिस्ट्रेशन करिवे किंतु आपनकर निजर एप्लीकेशन फॉर्म आपनकर 27 डिसेंबर पर्यंत आपनकर डिपॉजिट कर परबे किंतु आपनकर नवंबर 22 रु डिसेंबर 20 मदर आपन रजिस्ट्रेशन करया पय पडिबो ऑफिशियल वेबसाइट opsc.gov.in रही है वेबसाइट को आपड़ विजिट करें 381 पोस्ट रही है यार डिटेल्स पीडीएफ आपको आम टेलीग्राम चैनल में मिल जाव देखकर ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन तरफ जोटा कि आपंकर पीजीटी पोस्ट रोचे जोटा कि पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेंड टीचर पोस्ट रोचे जोटा कि आपंकर साइंस स्ट्रीम रे एवं ग्रुप बी पोस्ट रोचे मन रखु आपंकर जो वर्तमान समय 10 कॉलेज खोला जाए जोटा कि कलिंग मॉडल रेसीडेंशियल स्कूल्स एवं विजु पटनायक आदर्श विद्यालय एथिरे आपंकर नियुक्ति करा जिवो जोटा कि एससी एसटी डेवलपमेंट अंडर रे किंतु आपंकर एटी बढ़िया पाए वैकेंसी रही आम डिस्कशन करनवा आपंकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन केबे आरंभ होछ ना आपंकर 17 नवंबर रु आरंभ होउछि एवं आपनकर 16 डिसेंबर रोचे लास्ट डेट मन रखु लास्ट डेट एटा रोचे एवं आपनकर फी डिपॉजिट करिवार 23 तारीख जो लास्ट डेट आपन एही डेट आपनकर नवंबर 17 रु डिसेंबर 16 तारीख मध्य रजिस्ट्रेशन करिवे आपन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करि परिबे देन आपनकर जो फी पेमेंट एवं जोटा कि रही लास्ट सबमिशन फॉर्म 23 डिसेंबर रोचे एवं टोटल पोस्ट आपनकर केते रोचे ना आपनकर 58 आपनकर टोटल पोस्ट 58 रोचे एवं मु आपन कोइ रखुची जो माने आपनकर विभिन्न कैटेगरी वाइज पोस्ट रोचे आपन देखि परिबे आपनकर जदि एससी पई अछि एसटी पई अछि एससीबीसी पई अछि आपनकर फिजिक्स रे रहिछि 12 पोस्ट जोटा केमिस्ट्री रही 12 पोस्ट आपंकर बायोलोजी में रही 12 पोस्ट देन मैथमेटिक्स रही 12 पोस्ट देन आपंकर कंप्यूटर साइंस रही 10 पोस्ट टोटल आपंकर 58 पोस्ट रही आपड़ आवेदन करेंगे देखते आपंकर एज क्राइटेरिया 21 वर्ष रु जोटा कि आपंकर 32 वर्ष होता दरकार जोटा कि आपंकर 1 जनवरी जब आपंकर 1/1/2021 सुधा आपणकर 32 रु आपणकर जोटा कि 21 रु 32 वर्ष बयस होता दरकार ना आपड़ एलिजिबल हेबे ना देन आपंकर क्वालिफिकेशन कौन रही आपंकर मास्टर डिग्री आपंकर कनसर्न सब्जेक्ट आपड़ जो सब्जेक्ट पर आवेदन करेंगे मनकर आप फिजिक्स करेंगे तेल आप एमएससी फिजिक्स कर दरकार धर केमिस्ट्री कहे आपंकर एमएससी केमिस्ट्री कर दरकार आपड़ से ही सब्जेक्ट एमएससी कर दरकार मास्टर डिग्री कर दरकार ता सहित
जदि आप पोस्ट ग्रेजुएट जोटा कि एम एस सी कोर्स करेंगे रीजनल कॉलेज ऑफ जो एजुकेशन जो एनसीईआरटी आदि करेंगे तो जोटा कि आप एनसीईआरटी तरफ जो रही भुवनेश्वर रीजनल इंस्टीट्यूट जब से करेंगे आप एलिजिबल एम एस सहित आपंकर बीएड निहाती आवश्यक मन रखु आप जोटा कि एम एस सी सहित आपड कर दरकार जब बीएड करें आप एलिजिबल हे ना देन जो माने आपनकर बायोलॉजी करिवे से माने आपनकर मास्टर डिग्री जदि बॉटनी बा जूलॉजी अछि किंबा लाइफ साइंस अछि बा आपनकर से माने मध्ये एलिजिबल हेबे आपनकर जोटा कि आपनकर रहिछि बॉटनी पाई से माने एलिजिबल हेबे एवं आपनकर अन्यान्य समस्त जिनस आपनको पीडीएफ आपनको हम टेलीग्राम चैनल ले मिलिजिबो एवं आपनकर किपरि निजुक्ति होबना आपनकर रिटिन एग्जामिनेशन करा जिबो ता सहित भाइबा हबो माने रखंतु रिटिन एग्जामिनेशन हेबो ता सहित भाइबा हेबो एवं आपनकर एप्लीकेशन फी 500 टका रहिबो जो माने यूआर कैटेगरी एवं जोटा कि आपनकर एससी बीसी कैटेगरी रहिजन से मानकर 500 टका रहिबो एप्लीकेशन फी आपनकर एससी एसटी मानक पाई नो एप्लीकेशन फी विदाउट एनी एप्लीकेशन फी रे से माने आवेदन करिपारिबे एवं जो माने फिजिकल हैंडीकैप्ड अछन से मानक पाई मध्ये एप्लीकेशन फी नाही देन एहा पर आपनकर रहउछि पोस्ट करना आपनकर जोटा कि मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट ऑफिस तरफ रहउछि बारीपदा तरफ रु जोटा कि आपंकर रिक्रुटमेंट रही ट्राइबल लांगुएज टीचर जोटा कि सांताली लांगुएज टीचर पर रही जोटा कि आश्रम स्कूल रही जोटा कि आपड़ा गवर्नमेंट जॉब आपरा डायरेक्ट पोस्टिंग पाई किपर आप आवेदन करेंगे मुझे कही रखुच्छे ए टोटल पोस्ट रही तीनो पोस्ट रही रही आप ट्राइबल लांगुएज टीचर रही सांताली पढ़े एथेरे आपनकर कैटेगरी वाइज पोस्ट अच्छे आप देखिपे जो मैंने जो फिजिकल हैंडीक्राफ्ट अच्छा से रिजर्वेशन रही डिटेल्स इनफर्मेसन आपको मिल जाए आपको बै जोटा कि आपंकर एप्लीकेशन फर्म आपंकर अवेलेबल अच्छे जोटा कि आपंकर मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट्रे लास्ट डेट आपंकर एप्लीकेशन फर्म रिसीव करिवार 30 नवंबर संध्या 5 तारीख आपन एई वेबसाइट को जिबे जोटा कि mayurbhanj.nic.in से वेबसाइट आपको पीडीएफ मिल जाए देखो आपंकर प्लस टू सहित आपड़ी सी टी करेंगे जोटा कि अल्सिक लांगुएज आपंकर सांताली लांगुएज योग्यता थी तेज आपई टीचर पर आवेदन करेंगे देखो आपन को आज वीडियो में ओडिशा सरकार तरफ केतक प्रमुख निजुक्ति आलोचना कलु जदि आपको भल लगी निश्चित भाव में लाइक कर निजर फ्रेंड्स मान सहित सेयार कर पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो से पर्यटन विदा ना जय जगन्नाथ जय ओडिशा थैंक यू।